ओके दोस्तों, तो आज की इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास रेडमी का स्मार्टफोन है और उसमें कीबोर्ड में टाइप करने पर यहां पर टाइपिंग साउंड आ रही है, यानी कि आवाज़ आ रही है, तो इसे बंद कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए और स्क्रॉल करके नीचे आइए। एडिशनल सेटिंग्स करके एक ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। फिर कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पे क्लिक करिए। फिर मैनेज कीबोर्ड्स पर क्लिक करिए। सबसे ऊपर में कीबोर्ड का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। एक और तरीके से डायरेक्टली आप यहाँ पे आ सकते हो। तो बेसिकली कीबोर्ड जो आता है, तो इसमें कीबोर्ड में ही मिडल में सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। फिर आप सेम पेज पे आ जाओगे। सेकेंड नंबर पे प्रेफरेंसेस का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए और यहाँ पर साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन मिलेगा और बेसिकली ये ऑन रहेगा, तो इसे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद बैक आइए और बेसिकली कीबोर्ड में अब आप टाइपिंग करोगे तो साउंड नहीं आएगी, आवाज़ जो है वो बंद हो जाएगी।